अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्मीर बर्ड्स व्लॉग। इतने दिन के बाद मैं आज हाजिर हो गया हूँ आपकी पेशे खिदमत। तो सोचा इतने दिन के बाद आपको गुड न्यूज़ दी जाए। तो आज सबसे पहले अभी आप ये वीडियो देखें मेरी। तो अभी जो है ना, मैं और मेरा भाई आए हैं ऊपर। कबूतर अभी खोलते हैं। तो सबसे पहले हम कबूतर खोलते हैं। जस्ट अभी मैं आया हूँ ऊपर। अभी मैंने कोई बर्ड्स को नहीं मतलब कि खोला, अभी तक धूप भी नहीं निकली। तो अभी ये देखें, ये भी अभी पैक ही हैं। सबसे पहले जो है ना, चलते हैं ऊपर। ये देखें, आपको एक और चीज़ सिखाता हूँ। इन्होंने अंडे दिए हुए थे ना 4, माशाल्लाह। इन्होंने अंडे दिए हुए थे ना, ये देखें। और ये जो चारों अंडे हैं ना, वो हो गए हैं ख़राब। तो टेंशन की कोई बात नहीं। जो वाइट मादी है ना, उसने दोबारा फिर अंडे दे दिए हैं। इधर ये देखें, अंडे तो 2 ही देते हैं, लेकिन यहाँ पे 3 पड़े हुए हैं। 3 क्यों? जो मैं कबूतर लाया हूँ ना, उसमें से एक मादी ने अंडा दे दिया ज़मीन पे ही। तो उसने तो बैठना ही नहीं है, क्योंकि उसका ना ही कोई खाना है, ना कोई उसने नेस्टिंग तैयार की हुई है। तो इसलिए मैंने उठा के इनके रख दिया। अब इंशाल्लाह इसमें से बच्चे भी निकलेंगे। तो अभी जो है ना, वो उड़ गए हैं, ये देखें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं नीचे, आपको अपने न्यू कबूतर भी दिखा दूं। तो यार खोलते हैं सबसे पहले अपने ये वाले कबूतर। मैं अंदर जाता हूँ। एक तो दरवाजा भी खराब है, बाहर ही ना आके बंद करें आके। चल बस ठीक। रात को सर्दी काफी हो जाती है, इसलिए मैंने आगे ये लगा दिया, ताकि हवा बहुत तेज चलती है। गाइस, ये वो मादा है जिसने अंडा दिया है। ये देखें, इसने आते साथ ही अंडा दे दिया था। अब ये पता नहीं दूसरा अंडा देगी। मुझे तो लगता है दूसरा भी अंडा दे देगी, इधर ही अंदर ही कहीं दे देगी। और ये देखें, हमारे पास काफ़ी ज़्यादा माशाल्लाह कबूतर हो गए हैं। आज जो है ना, रात को हम इनको लेके आए हैं ना, तो अभी जो है ना, जो इनके पर भी बांध के हम बाहर छोड़ते हैं। और जोड़े वगैरह भी हम चेक करते हैं कौन कौन से हैं। अभी इनको दाना थोड़ा मैं लेके आता हूँ, दाना डालता हूँ। ऊपर से भी एक कबूतर आ गया।
तो यार इधर जो है ना पुराने हमने अभी निकाले हैं बेड, और जो न्यू है ना इनको अभी बांध के बेड निकालते हैं। उस्मान भाई जो है अंदर गए हुए हैं, कबूतर निकाल रहे हैं न्यू। और ये देखें ब्लैक कितना प्यारा है, फुल ब्लैक, एक पर वाइट है बाकी सारा ब्लैक है। हाँ जी बस अब बांधना कैसे इनको, सुई धागे से? सुई और धागा मैं ले आया हूँ, ये लो अब बांधो। सबसे पहले ये ब्लैक को बांध, और इसको वैसे ही छोड़ दें क्या? नहीं, मैं आपको मिला दूं दूसरे बर्ड से, अपने लव बर्ड, बटेर, कुमड़े। हाँ जी, वो देखिए नीचे बैठे हुए हैं। और आपको एक और ये चीज़ दिखा दूं, ये देखें इस खाने में मैंने छोड़े हैं 2 जोड़े अपने, जो बाइट से मैं अंदर लेके आया हूँ। और एक जोड़ा तो मैं अंदर बाइट से अंदर लेके आया हूँ, और एक जो है ना मैं न्यू लेके आया हूँ, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ न्यू जोड़ा अपना। सबसे पहले ये दिखाता हूँ न्यू, वो देखिए बड़ा प्यारा जोड़ा है माशाल्लाह। ये आ गया बाहर। माशाल्लाह माशाल्लाह। मतलब अंडा देंगी? नहीं, बैठी रहे जी। अभी ये दूसरा भी खोलते हैं जोड़ा। और एक है ये जोड़ा, ये वाला। अबे ये कबूतर है, वो उसको मारता है, वो न्यू न्यू है ना इसलिए। और ये दो जोड़े हमने अंदर छोड़े हैं ताकि इनके बच्चे वगैरह ले सकें हम। ये बच्चे देंगे, अंडे देंगे। गाइस मैंने ना 2 कबूतरों के अभी जो है ना फ़िलहाल पर बांध के बैठ छोड़ दिए हैं। वो कौन से हैं वो देखें, वो 2 कबूतर, ये वाले 2। हाँ एक काट के भी छोड़ दिया वो वाला, ये जौन सिरा सा। और बाकी जो हैं वो भी अभी बांध के छोड़ते हैं बाहर। A few minutes later. फाइनली सारे कबूतरों के पर बांध दिए, और ये है लास्ट कबूतर, अब इसको भी हम छोड़ते हैं। सब कबूतरों के पर बांध के माशाल्लाह पूरी छत कितने ज़्यादा लग रहे हैं कबूतर। सही है। अभी ये जब घर के पक्के हो जाएंगे ना फिर हम इनके पर खोल देंगे। चेक कर, रौनक लगी है। क्या कर रहे हैं? चेक कर। ऐसा नुकते चढ़ावांगे ना जिधर फिर मजा आना ही। इसके पाँव में धागा, बड़ा कबूतर उड़ गया है। ओए इसके पाँव में धागा आ गया, पकड़ लिया, ये पकड़, इसके पाँव में धागा आ गया, धागा निकाल। और किसी के पाँव में धागा तो नहीं आ गया। अब इनका ये भी उठा देते हैं। देखते हैं कोई अंदरों नवाई ना निकला है।
मैं ऊपर इसलिए आया हूँ कि वो जो वो जो 4 अंडे हैं ना ये वाले, इनको हम अब उठा के नीचे ले जाते हैं। देखिए साफ सुथरे अंडे, मैंने कहा तो पका के खाएंगे। ये 3 है, ये तीनों ठीक हैं। ये पता नहीं शायद ख़राब हो गए थे इसलिए बैठते नहीं हैं, वो ऊपर चले गए वो देख। और हाँ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। ये हैं 4 अंडे, इनको क्या करना, खिला देते हैं बच्चों को। ये ले ये बादू तेरा ठीक है। उम्मीद है आपको आज का मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल। अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।